आजकल मौसम बदलते ही खांसी, जुकाम, गले में खराश और बलगम की समस्या बहुत आम हो जाती है। कई लोग तुरंत दवा लेते हैं, लेकिन आयुर्वेद में कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताए गए हैं जो बिना किसी साइड इफेक्ट के खांसी जुकाम को ठीक करने में बहुत मदद करते हैं। रसोई में मिलने वाली साधारण चीजों से बना यह नुस्खा बहुत असरदार है और पुराने समय से लोग इसका उपयोग करते आ रहे हैं। नुस्खा: अदरक का रस 1 चम्मच, शहद 1 चम्मच, काली मिर्च पाउडर 1 चुटकी, तुलसी के पत्तों का रस 1 चम्मच। इन सभी चीजों को मिलाकर एक मिश्रण बना लें। सेवन करने का तरीका: इस मिश्रण को दिन में 2-3 बार लें। 3-4 दिन लेने से खांसी, जुकाम और गले की खराश में आराम मिलने लगेगा। फायदे: खांसी ठीक करता है, जुकाम में राहत देता है, गले की खराश दूर करता है, बलगम निकालता है, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। यह बहुत आसान और असरदार आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खा है।